हेलो बच्चों, हाउ आर यू। बच्चों देखिए कैसे मोटू और पतलू की क्लास में रिंकी और पिंकी और ढोलू सभी एक साथ खड़े हुए हैं और ये खड़ी है बुलेट ट्रेन। यानी कि इस क्लास में बुलेट ट्रेन आई है। यानी कि सब लोग कैसे जाएंगे इस बुलेट ट्रेन में, देखते हैं। रिंकी और पिंकी से पूछते हैं कैसे बुलेट ट्रेन पे ये लोग सफ़र करेंगे। चलिए पूछते हैं सबसे पहले रिंकी और पिंकी से। हे रिंकी, आपकी क्लास में बुलेट ट्रेन आई है तो आप कैसे सफ़र करोगे, कहाँ जाना चाहोगे, पसंद करोगे घूमना? हाँ, मैं तो सबसे पहले बुलेट ट्रेन में बैठूंगी और घूमने जाऊंगी अपने नानी के यहाँ। ओह वेरी गुड। और आप कैसे जाओगी? मैं सबसे पहले बुलेट ट्रेन वाले भाई साहब से पूछूंगी, भैया ये बुलेट ट्रेन का किराया कितना है, फिर इसके बाद जाऊंगी मैं। एक्चुअली मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं कि मैं ट्रेन में बैठ सकूं, क्योंकि ये बहुत ही स्पेशल ट्रेन है। ओह वेरी गुड, सही बात है, बहुत ही स्पेशल ट्रेन है। ऐसा लग रहा है कि जैसे कि जापान की ट्रेन है, जो कि हमारे देश में यानी कि हमारे क्लास में आ गई है। वाओ व्हाट अ ट्रेन। तो चलिए पूछते हैं मोटू से। मोटू, आप इस ट्रेन में कहाँ जाना पसंद करेंगे? मैं तो सबसे पहले घूमने जाऊंगा इस ट्रेन में बैठ के। अगले स्टेशन पे ही मेरा एक गांव में घर है जो कि मेरे नाना नानी का है, और मैं जाऊंगा अपने नाना नानी के यहाँ इस ट्रेन में बैठ के घूमने के लिए। सबसे पहले मैं पूछूंगा कि इस ट्रेन में किराया कितना है। अरे भाई मोटू, मुझे तो पता नहीं इस ट्रेन में कितना किराया है। पूछते हैं इस ट्रेन वाले भाई साहब से कि ट्रेन में कितना किराया है, क्योंकि ये बहुत ही स्पेशल ट्रेन है। हाँ तो भाई पतलू भाई साहब, कहाँ जाएंगे आप घूमने के लिए? मैं तो जाऊंगा शॉपिंग करने इस ट्रेन में बैठ के। अगले स्टेशन पे ही, जो स्टेशन पे के बाजू में मार्केट है, वहाँ पर जा रहा हूँ मैं। वेरी गुड। हाँ तो फ्रेंडली भाई साहब, आप कैसे क्या करेंगे? मेरा नाम है फ्रेंडी, मैं खाता हूँ ढेर सारी कैंडी। मैं इस ट्रेन में घूमने के लिए ही जाऊंगा सबके साथ। वेरी गुड। हाँ तो मिस्टर टॉमी, हाउ आर यू, आप क्लास के मॉनिटर हैं, आप तो कुछ बोलिए। मैं क्या बोलूं, मैं तो बोलूँगा तो सबको बुरा लग जाएगा, क्योंकि इस ट्रेन का बहुत ही ज़्यादा किराया है। और ये देखिए, आप सबसे पहले पूछिए कि ट्रेन वाले भाई साहब किराया कितना है। सही बात बोला है टॉमी ने। हाँ तो फिर चलते हैं। रिंकी, सबसे पहले आप आइए और पूछिए कि ट्रेन का कितना किराया है। हाँ हाँ, पूछती हूँ। एक्सक्यूज़ मी, कोई है क्या यहाँ पर? ट्रेन वाले भाई साहब भी नहीं है, कोई टीटी नहीं है, कोई टिकट चेकर भी नहीं है। मैं कैसे पूछूंगी? ये देखिए यहाँ पर एक छोटी सी गाड़ी खड़ी है, जो है कि इसको किनारे कर दो। अब मैं जा रही हूँ पूछने के लिए। एक्सक्यूज़ मी, हेलो, कोई है क्या यहाँ पर? कोई भी नहीं है, मैं कैसे पूछूं? यार पिंकी, तू ही जा। ठीक है, जाती हूँ मैं, डोंट वरी। ओह, ये कुर्सी उर्सी कौन बीच में ट्रेन के पास लगा दिए? साइड में करो इसको साइड में करो, इसको भी साइड में करो। ये सारे बच्चों के लिए फील्ड खाली चाहिए, मुझे फील्ड खाली चाहिए। ये ट्रेन बहुत ही स्पेशल है, आई लाइक इट। भैया, इस ट्रेन का किराया कितना है? एक्चुअली मुझे नानी के यहाँ जाना है अगले स्टेशन पे। इस ट्रेन का किराया है 1000 रुपये। क्या आपको जाना है? तो आप जल्दी बैठिए, क्योंकि ट्रेन छूटने का वक्त हो चुका है। ये ट्रेन अपने स्टेशन से बहुत ही जल्दी से रवाना होने वाली है। क्या आप जाओगी? ओह माय गॉड, 1000 रुपये! ओहो, 1000 बहुत ज़्यादा होता है यार। मैं जाती हूँ, रिंकी से बताती हूँ। हे रिंकी, 1000 रुपीज़ अगले स्टेशन का किराया है यार यहाँ। ओह माय गॉड, सच बोल। अब हम क्या करेंगे यार, इस ट्रेन में हम लोग कैसे सफ़र करेंगे? बहुत ही ज़्यादा किराया है इसका, 1000, इट्स वेरी हाई। हाँ मोटू, अब तुम ही बताओ। अरे रिंकी और पिंकी, अब बोलने को बचा ही क्या है? 1000 बहुत ही ज़्यादा होता है। इससे अच्छा तो हम टैक्सी लेकर
₹150 में पहुंच सकते हैं। टैक्सी में सिर्फ ₹150 लगेगा अगले स्टेशन तक जाने का। मैं तो टैक्सी से जाऊंगा या फिर बस से जाऊंगा ₹100 में। सही कह रहे हो, सही कह रहे हो। अरे यार, बहुत ही ज़्यादा किराया है। तो ठीक है, फिर जाने दो। देखो ट्रेन जा भी रही है। हाँ, मैं क्या करूं? अरे ट्रेन जा रही है। ओ, ट्रेन चली गई। हाँ। तुम लोग इतना परेशान क्यों हो भाई? ट्रेन जा रही है तो जाने दो। ट्रेन का तो जाना ही काम है। जिसके जेब में है पैसा वही जा सकता है ना। मैं तो नहीं जा सकता भाई, मेरी बाइक खड़ी है, मैं बाइक से जाऊंगा इस स्पेशल ट्रेन में। वो देखो ट्रेन जा रही है वो। ओ माय गॉड, कितनी प्यारी ट्रेन है, वो जा रही है। कोई बात नहीं, जाने दो जाने दो। हमारे पास पैसे नहीं है तो हम क्या करेंगे? सबसे पहले अब सिर्फ बच्चों से यही बोलेंगे कि बच्चे प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक भी कर दीजिए, ताकि हम लोग ट्रेन में सफ़र कर सकें। हम लोगों को बहुत ज़्यादा ज़रूरत है ट्रेन में सफ़र करने की, क्योंकि बहुत टाइम बचता है। बच्चों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। हाँ हाँ, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा बच्चों। रिंकी और पिंकी की तरफ से निवेदन है, रिक्वेस्ट है। मोटू, तुम भी कुछ बोलो बच्चों से कि हमारी क्लास को, चैनल को सब्सक्राइब बहुत ज़रूरी है। हाँ हाँ बच्चों, मैं हूँ मोटू और चैनल को सब्सक्राइब करना आप लोगों का फ़र्ज़ बनता है। आप लोगों को वीडियो में हम लोग ABCD 1 2 3 क्लास की हम लोग बहुत लंबी लाइन चलाने वाले हैं, और आप लोगों को चैनल को सब्सक्राइब करना ही पड़ेगा, प्लीज़। हाँ हाँ बच्चों, चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाइएगा और लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। आप लोग लाइक नहीं करते। हेलो बच्चों, मेरा नाम है फ्रेंडी और मैं खाता हूँ ढेर सारी कैंडी। हा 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 हा। तो बच्चों चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा प्लीज़, लाइक भी ज़रूर मारिएगा, अपना ख्याल भी रखिएगा प्लीज़। ज़्यादा मत बाहर घूमिएगा, पढ़ाई पर ध्यान दीजिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। बाय बाय, टेक केयर।